अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा बहुत ज्यादा पूछने वाले सवाल के बारे में। अक्सर औकात इसका व्हाट्सएप आया होता है, कमेंट्स आए होते हैं। लोग ये पूछते हैं कि मशीन हमारी अच्छी भली चल रही थी, चलते चलते उसे पता नहीं क्या बीमारी पड़ी है कि मशीन आवाज देने लग गई है। मशीन बिल्कुल ठीक होती है, चलते चलते मशीन का जो है बेड़ा गड़क हो जाता है। तो आपने परेशान नहीं होना, बस वीडियो के एंड तक मेरे साथ रहना, वीडियो को कोई भी पार्ट स्किप नहीं करना। आपको मैं बताऊंगा कि आपने इस मसले को कैसे सॉल्व करना है। मैं आपको बता दूं कि बेसिकली ये आवाज ही नहीं आती, इसके साथ मशीन जो है वो थोड़ा थोड़ा कप कपाती भी है, वाइब्रेट भी करती है, खनकती भी है। जब मशीन चलती है तो ऐसा लगता है जैसे ना इसके अंदर कुछ चीज जो है वो हिल रही है। इस मसले का हल जो है वो बहुत ही आसान होता है, बहुत ही सिंपल होता है। अक्सर चलती हुई मशीन का ये वाला मसला जो है वो आ जाता है, आपने परेशान नहीं होना। तो मशीन की आवाज ठीक करने के लिए, मशीन की वाइब्रेट ठीक करने के लिए आपने मशीन का बूट पैड जो है वो खोल लेना। खोलने से पहले चेक कर लेना कि बूट पैड जो है वो पूरा मिडिल प्लेट पे बैठा हुआ होना चाहिए। अगर बैठा हुआ है तो आप खोल लें। खोलने के बाद बूट पैड को साइड पे कर लें। साइड पे करने के बाद आपने ये चेक करना है कि मशीन के जो दंदराल हैं वो निडल प्लेट के साथ टच तो नहीं हो रहे, टकरा तो नहीं रहे। जब आप मशीन का राउंड देते हैं तो मशीन का राउंड जो है वो पूरा आ रहा है। ये तो नहीं हो रहा जब आप मशीन का राउंड देते हैं दंदराल जहाँ फ्रंट साइड पे लगते हैं या बैक साइड पे लग रहे हैं। ऐसा है तो दंदराल को आप सेंटराइज कर लें। उसके बाद ये चीज चेक करें कि दंदराल में जो है वो प्ले तो नहीं है, ऊपर नीचे की प्ले जो गोले की होती है वो तो नहीं है, और साथ ये भी चेक करें कि जो लिंक पिन की प्ले होती है वो भी नहीं है। ये सारी प्ले ना होने के बाद भी मशीन अगर आपकी आवाज दे, मशीन आपकी शोर करे, वाइब्रेट करे, तो फिर आपने मशीन का हेड फौरन से ऊपर उठा लेना। सबसे पहले तो आपने ये चेक करना कि जो ऊपर चिमटा लगा होता है, जिस पे चिमटा लगा होता है वो वाली शाफट जो है उसके अंदर लाजमी प्ले आई होगी। ये आप चेक करें लेफ्ट राइट करके, ये कितनी ज्यादा प्ले है। जब मशीन चलती है तो इस प्ले की वजह से मशीन जो है वो शोर करती, आवाज करती, और शाफट लेफ्ट राइट होने की वजह से मशीन जो है वो वाइब्रेट करती है। सबसे पहले आपने इसकी प्ले को निकालना है, और ऐसे ही आपने ये नीचे रॉकर लगा होता है, रॉकर भी चेक कर लें, रॉकर में भी प्ले आ जाएगी। और इसी वजह से फीडबैक में प्ले आ जाती है। मशीन चलने की वजह से दंदराल लेफ्ट राइट निडल प्लेट्स के लगते हैं, और मशीन जो है वो अनइवन चलने की वजह से मशीन वाइब्रेट करके आवाज करती है। तो सबसे पहले इसकी प्ले निकालने के लिए आपने ये वाला जो कॉलर लगा होता है, इस कॉलर के दो स्क्रू होते हैं, दोनों को आपने लूज करना है। एक स्क्रू सामने होगा, एक नीचे की तरफ होगा। ये दोनों स्क्रू जब आप लूज करेंगे तो कॉलर जो है वो फ्री होगा, और इसी कॉलर की मदद से आपने इसकी प्ले निकालनी है। प्ले निकालने का तरीका ये है कि लेफ्ट साइड से आपने चिमटे को राइट साइड को दबा के रखना है, और कॉलर को आपने राइट साइड पे कर लेना। ये चीज चेक करें आप, इस कॉलर को आपने बुश के साथ लगा देना। ना तो इसके अंदर प्ले होनी चाहिए और ना ही ये ज्यादा टाइट होना चाहिए। अगर ये टाइट होगा तो मशीन आपकी जाम होगी, अगर प्ले होगी तो फिर ऐसे प्ले रहेगी। इसलिए आपने इसको नॉर्मल तरीके के साथ बुश के साथ कॉलर अटैच करनी। अटैच करने के बाद आपने नॉर्मली स्क्रू जो है वो टाइट करके, इससे जो ऊपर वाली शाफट है उसकी प्ले जो है, यानी कि जो चिमटे वाली शाफट है उसकी प्ले बिल्कुल खत्म हो गई है। अब रह गई है नीचे वाली प्ले। तो नीचे वाली प्ले का तरीका भी बिल्कुल सेम है, ऐसे ही आपने इसको सेट करना। जो कॉलर के स्क्रू हैं उन दोनों को आपने 1 बाय 1 करके लूज कर लेना। लूज करने के बाद सेम ऐसे ही जैसे आपने ऊपर वाले चिमटे की प्ले निकाली है, ऐसे ही आपने रॉकर की भी प्ले निकालनी है। जब दोनों स्क्रू जो हैं वो लूज हो जाएं तो कॉलर जो है वो आपने लूज करके लेफ्ट साइड बुश के साथ लगा देनी, और ये जो आपका नीचे रॉकर है, रॉकर को आपने राइट साइड पे करके रखना है। यानी कि इन दोनों के अंदर जरा भी प्ले नहीं होनी चाहिए। सेम ऐसे ही जैसे आपने ऊपर वाले जो चिमटे की प्ले निकाली है, ऐसे ही आपने रॉकर के शाफ्ट की प्ले जो है वो निकाल लेनी। जब प्ले निकल जाए फिर आपने मशीन का राउंड देना। राउंड दे के आपने चेक करना कि मशीन का जो राउंड है वो टाइट तो नहीं हुआ। ये अगर बिल्कुल टाइट नहीं हुआ, मशीन बिल्कुल ओके है, तो यहाँ पे आपकी मशीन की जो सेटिंग है, यहाँ पे जो आपकी मशीन की वाइब्रेशन थी वो ओके हो गई है, और मशीन की जो आवाज आ रही थी, शोर कर रही थी, वाइब्रेट कर रही थी, वो सारी खत्म हो गई है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर दें, ऐसे ही वीडियो देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कर दें, और बेल आइकन के बटन को प्रेस कर दें ताकि आपको आने वाली वीडियो आसानी से मिल सके। अल्लाह हाफिज।